देखिए दोस्तों, ये ट्रक जो है लोड से भरा हुआ है और ये बीच रास्ते में फंस गया है। रेलवे क्रॉसिंग पे आप लोग देख सकते हैं, सामने से ट्रेन आ रही है दोस्तों। ये लोग मेहनत भाई बहुत ज़्यादा कर रहे हैं कि ये ट्रक जो है ये हट जाए भैया क्रॉसिंग पर से, वरना ये ट्रक तो चला ही जाएगा। और ट्रेन वाले की इसमें कोई दोस्तों गलती नहीं है, आप लोग देख ही सकते हैं कितने लोग हैं यहाँ पे लगाए हुए। दोस्तों एक सब्सक्राइब तो